ବନ୍ଧୁଗଣ ଜାଗାରେ ବସିଯାଆନ୍ତୁ, ଦୟାକରି ନିଜ ନିଜ ଆସନରେ ଆପଣ ଦୟାକରି ବସିଯାଆନ୍ତୁ। 2000 ମସିହାରେ ନବୀନ ବାବୁଙ୍କ ସରକାର ଯେବେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆସିଲା, ଆମେ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ସେ ସରକାରରେ ଭାଗ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲୁ ଏବଂ ନବୀନ ବାବୁ ଯାହା କିଛି ଲୋକଙ୍କୁ କହିଥିଲେ କରିକରି ଦେବେ। ପ୍ରତି ବର୍ଷ ପ୍ରତି ନିର୍ବାଚନରେ ତାଙ୍କର ନିର୍ବାଚନ ଇସ୍ତାହାରରେ ତାକୁ ଲେଖିକରି ଦେଉଛନ୍, ତାକୁ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରନ୍ତି ନାହିଁ। ସବୁବେଳେ ସେ ଖାଲି ଗୋଟେ କଥା କହନ୍, କେନ୍ଦ୍ର ରାଜ୍ୟ ପ୍ରତି ଅବହେଳା କରୁଛି। ବନ୍ଧୁଗଣ, କେନ୍ଦ୍ରର ହିସାବ କିତାବ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରର 2 ଜଣ ମନ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ଅମିତ ଶାହ ଏଇ 3 ବର୍ଷର ହିସାବ କିତାବ ଦେଇକରି ଯିବେ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଏଇଠି ଠିଆ ହୋଇକରି ଅନୁରୋଧ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ମାନ୍ୟ ନବୀନ ବାବୁଙ୍କୁ, ବିନା କାଗଜରେ ଲେଖା ଆଣିକରି 2 ପଦ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଶୁଦ୍ଧ ଓଡ଼ିଆରେ ହିସାବ ତାଙ୍କର 18 ବର୍ଷର ଦେଇପାରିବେ, ତ ଆମେ ଓଡ଼ିଶାବାସୀ ସମସ୍ତେ ଖୁସି ହେବୁ। ଏଠି ଆସିଲା ବେଳେ ମୁଁ ଶୁଣୁଥିଲି ମାନ୍ୟ ବିଶ୍ୱଭୂଷଣ ହରିଚନ୍ଦନ ଜୀ କହୁଥିଲେ କି ଜଳସେଚନର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା ପାଇଁ ନବୀନ ବାବୁ କହିଥିଲେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବ୍ଲକକୁ 35% ଜଳସେଚିତ କରିବେ। ଆଜି ବି 197 ବ୍ଲକରେ 35% ଜଳସେଚନର ବ୍ୟବସ୍ଥା ନବୀନ ବାବୁ 2000 ରୁ 2017 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମେ କରିପାରିନ। 18 ବର୍ଷ ଶାସନରେ ରହିଲା ପରେ ବି ତୁମେ ଯୋଉଟା କରିପାରିନ, ତା ପାଇଁ ତୁମେ କ'ଣ କେନ୍ଦ୍ରକୁ ଦୋଷ ଦେବ? ତୁମେ ଯୋଉ ରେଲୱେରେ ପଇସା ମାଗି ଆସିଛ କେନ୍ଦ୍ରକୁ, ପ୍ରତିବର୍ଷ କମ୍ ମାଗୁଛ ଅଧିକ ପାଉଛ, କହୁଛ କି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଆମ କଥା ଶୁଣୁ ନାହିଁ। ବନ୍ଧୁଗଣ, ମୁଁ ଜାଣିଛି ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଆଜି ଏଠି ମାନ୍ୟ ଅମିତ ଶାହଜୀଙ୍କଠୁ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍। ଅମିତ ଶାହଜୀ ଅଳ୍ପ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବେ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଯାହା କିଛି କରୁଛି ତାହା ସେ ବାବଦରେ ଆପଣଙ୍କୁ କହିକରି ଯିବେ। ମୁଁ ବେଶୀ ଆଉ କିଛି ନ କହିକରି, ଗୁଡ଼ାଏ ବକ୍ତା ଆଉ ଅଛନ୍ କହିବା ପାଇଁ, ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହେଁ, ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହେଁ। ଏ ଯୋ ବିରାଟ ସବକା ସାଥ ସବକା ବିକାଶ ଏବଂ ମୋର ବୁଟ ସବୁଠୁ ମଜବୁତ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଆଜିକାର ସଭାରେ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଏତେ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆସି ଯୋଗ ଦେଇଥିବାରୁ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ଦଳ ତରଫରୁ ମୋ ତରଫରୁ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହେଁ, ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହେଁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ହିନ୍ଦ୍, ଜୟ ଭାରତ। ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ମୁଖପାତ୍ର, ଓଡ଼ିଶାର ପୁଅ, ଯିଏ ସାରା ଭାରତରେ ଚହଳ ପକାଇଛନ୍ତି, ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସନ୍ଦୀପ ପାତ୍ରଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିବା ପାଇଁ। ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ନମସ୍କାର। ମଞ୍ଚରେ ଉପସ୍ଥିତ ଆମ ମୂର୍ଦ୍ଧନ୍ୟଜନ ଶ୍ରୀମାନ ସୌଦାନ ସିଂ ଜୀ, ଶ୍ରୀମାନ ସୁରେଶ ପୂଜାରୀ ଜୀ, ଶ୍ରୀମାନ କେ ଭି ସିଂଦେଓ ଜୀ, ଶ୍ରୀମାନ ଜୁଏଲ ଓରାମ ଜୀ, ଶ୍ରୀମାନ ଅରୁଣ ସିଂ ଜୀ ଓ ଶ୍ରୀମାନ ହରିଚନ୍ଦନ ଜୀ, ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୋଟି କୋଟି ଜୁହାର। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆମର ବଡ଼ ଲୋକମାନେ ବସିଛନ୍ତି, ଆମ ନେତାବୃନ୍ଦ ଆପଣଙ୍କ ସମକ୍ଷରେ ଅଛନ୍ତି। ଆମର ସମସ୍ତ ମୂର୍ଦ୍ଧନ୍ୟ ନେତା ଆଦରଣୀୟ ଅମିତ ଶାହା କିଛି ଦେରି ପରେ ଆପଣଙ୍କ ସମକ୍ଷରେ ରହିବେ। ରାଜନୈତିକ ବିଷୟକୁ ନେଇକି ତାଙ୍କ ବହୁତ କ୍ଲାରିଟି ଅଛି, ସେମାନେ ସେ ବିଷୟରେ କହିବେ। ମୁଁ ଯାଜପୁରିଆ, ଗୋଟେ ମୁଁ ସାଧାରଣ ଯାଜପୁରର ପିଲା। ଆଜି 15 ବର୍ଷ ପରେ ଯାଜପୁରିଆ ପୁଣି ତା ଗାଁ ମଙ୍ଗଳପୁରକୁ ଗଲା। ଆଜି ମୁଁ ଏଠି ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ମଙ୍ଗଳପୁର ଯାଇ ମୋର ବଡ଼ ମା, ମୋର ବଡ଼ ବାପା, ସାନ ମା, ସାନ ବାପା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭେଟ କରି ମୁଁ ଏଠି ଆସିଛି। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବିଲକୁଲ ହୃଦୟର କଥା କହିବି, 5 ମିନିଟରେ ସାରିବି କଥା। ମୋ ହୃଦୟର କଥା ହେଉଛି, ଆଜିଠୁ 15-20 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଗାଁକୁ ଆସୁଥିଲି, ସେଇ ନହର
সেই বাড়ি, সেই বত্তা, সেই ঘর, সেই ছণ, সেই গাই কিছু বদলি না, সবু সেই অছন্তি। আর সবুঠু বড় কথা হচ্ছে আমার যে পরিবারজন, আমার ওড়িয়া লোক, আমার যাজপুরিয়া, সেমতি সিম্পল অছন্তি, সেমতি সরল অছন্তি, সেমতি ভালো অছন্তি, কিন্তু আমার নবীন বাবু তাঙ্ক পাই কিছু করি নাহান্তি। সেইটা দুঃখকর বিষয়, দুঃখ এথিপাই লাগুছি। মু পুরা ভারতবর্ষ ভ্রমণ কলি, মু যাজপুর মাটি ছাড়ি বাহারে পড়িলি, ওড়িশারে পড়িলি, সবুয়াড়ে গলি, মু দেখিলি বিহার, আন্ধ্রপ্রদেশ, জম্মু কাশ্মীর, দিল্লি, বর্ষ বর্ষ ধর এসবু জায়গা বদলি যাচ্ছি, সেটি বিকাশ হচ্ছে, সেটি উন্নতি হচ্ছে। গুজরাটর কোণ কহবা, গুজরাট কোটি লা নরেন্দ্র ভাই মোদি তাকে কোটি পৌঁছাই দেলে, কিন্তু দুঃখর বিষয় ওড়িশা যেটি লা ওড়িশা সেইটি ছিড়া হয়েছি, আগুকু বড়ি পড়ু না। মু আজি ওড়িশাবাসী গোটে যাজপুরিয়া হিসাবে পচারুছি, নম্বর এক, ওড়িশার কমি কোণ অোটি ওড়িশা চুকি গলা? ওড়িশা পাখে সবুঠু বেশি খনন, ওড়িশা পাখে সবুঠু বেশি সম্পদা, ওড়িশা পাখে সবুঠু বেশি খনিজ, ওড়িশা পাখে মাটি, পানি, পাগ, সমুদ্র, নই কোণ না ওড়িশা পাখে? তথাপি ওড়িশা কাই পছেছি। দ্বিতীয় কথা, ওড়িশা লোক অন্য রাজ্যর লোক পরি আপনার এটি যদি কিছু ভালো কাম হচ্ছে না হেতে দেব না, সেটা আমি করু না, হরতাল এটি হয় না, এটি সবু লোক ঠিয়া হয়ে কি কেউ ভাবে ভাবে বিকাশ হব, উন্নতি হব, তাপরে অগ্রমুখ, কিন্তু এতে সরল লোক, এতে বঢ়িয়া লোক হয়েকি মধ্য ওড়িশা কাইকি আগেই পারুনি। ঐতিহ্য দেখন্তু, ওড়িশার ইতিহাস দেখন্তু, ভগবান জগন্নাথঙ্ক ভূমি এটা। যেতবে ভারতবর্ষর সৃষ্টি হয়ে নথিলা সেতবে শ্রীক্ষেত্র থিলা, যেতবে ভারতবর্ষর সৃষ্টি হয়ে নথিলা সেতবে বিরজা মাটি থিলা, মা বিরজা থিলে, কিন্তু তথাপি আজ ওড়িশা ও যাজপুর আগেই পারুনি, কাহিঁ আগেই পারুনি, এই প্রশ্ন গোড়ে মু আপন পাখুক ছাড়িকি যাউচি, চিন্তা করিবে। আও আমার সৌদান সিং জি বসছন্তি, মু টিকে হিন্দিরে কহিবি কাহিঁকি সিয়ে বি বুঝিবে। আও সবুঠু বড় কথা হউচি নবীন বাবু বহুত পরেশান হইজিবে, এতে লোক ওড়িয়ারে কহিলে সিয়ে তাঙ্ক সেক্রেটারি কু ডাকি ডাকি পচারথিব, কন কহিলা, কন কহিলা, জলদি কুহ। সেইথিপাই এতে কন কহিলা, কন কহিলা অপেক্ষা মু টিকে হিন্দিরে কহিলে দুই শব্দ, সি নবীন বাবু বি বুঝিজিবে, নিজে ডাইরেক্টলি বুঝিবে। দেখন্তু নবীন জি, মানে আপকো ইস মন সে পুছনা চাহতা হুঁ, মানে যাজপুর কা লড়কা হুঁ, আজ ভুল যাইয়ে মে বিজেপি কা প্রবক্তা হুঁ ইয়া বিজেপি কা কার্যকর্তা হুঁ, মানে 15 বর্ষ পহলে আপনে গাঁও মঙ্গলপুর কো ছোড় কে গয়া থা, ইয়ে 15-20 সাল মে ওহী সড়ক হ্যা, ওহী মিট্টি হ্যা, ওহী ঝোপড়ি হ্যা, কুছ ভি বদলা নহীঁ হ্যা। নবীন পটনায়ক জি আপ দোষী হ্যায় উসকে লিয়ে, আগর মেরা গাঁও আজ বদলা নহীঁ হ্যায়, মেরা গাঁও ওহী খড়া হ্যায়, মেরি গাঁও মে মেরি বড়ি মা আর মেরি ছোটি মা ওয়েসে হি গরিবি মে হ্যায়, তো আপ উসকে লিয়ে জিম্মেদার হ্যায়। আব সময় আ গয়া হ্যায়, নব কড়ে বড় হব, নবীন বাবু জিবে, নূতন সরকার আসিব। ধন্যবাদ। অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 যাজপুর মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ, স্বাগতম, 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 রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষ অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 যাজপুর মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 যাজপুর মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 বিরজা মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 বিরজা মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 যাজপুর মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 বিরজা মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 যাজপুর মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 বিরজা মাটি স্বাগত করে অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 অমিত শাহ জি স্বাগতম, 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 অমিত জি স্বাগতম, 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 বিরজা মাটি স্বাগত।
स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम स्वागतम अमित शाह जी जयपुर माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित जी स्वागतम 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 बोलो भारत माता की भारत माता की स्वागतम स्वागतम अमित जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित शाह जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 अमित जी स्वागतम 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 विराजा माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 जयपुर माटी स्वागत करे अमित शाह जी स्वागतम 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 बोलो भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे मातरम बंधुगण आमे माने अपेक्षा करथिले भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष सम्माननीय श्री अमित शाह जी आज आम संगरे एही बूथ कार्यकर्ताकर महासम्मेलन रे आसी पहुंची चंती एबे मो अनुरोध करूची ये जो अंचल जाजपुर जिला ऐतिह्य संपन्न अंचल जाजपुर जिलार सभापति आशुतोष परिडा जिलार समस्त प्रमुख नेतृत्व संचिता महांती पूर्वतन विधायिका गौतम राय सीमंतिनी जेना अमर नायक विश्व मल्लिक प्रदीप बड़सामंत सुरेन्द्र पंडा समस्त नेतृत्व को अनुरोध करुच्ची मान्यवर राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय को पुष्पहार संवर्धित करेंगे बंधुगण समस्ते बसिबा आमे श्रृंखला रे बंधा हेतिबा श्रृंखलित कार्यकर्ता बंधुगण आज पर्यंत ओडिशा प्रदेश रो कार्यकर्ता तार श्रृंखला भारत माता के जय भारत माता के जय समस्ते दुई हाथ ऊपर को उठाइ के करताली देख संबर्धित करैबा भारत माता के जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम बंधुगण आज मंच उपरे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सहित उपस्थित अछंती ओडिशा प्रदेश सभापति सम्माननीय
श्री बसंत पंडा महोदय भारतीय जनता पार्टी नेता केन्द्र सरकार मंत्री सम्मान्य श्री जुएल ओराम महोदय केन्द्र सरकार मंत्री माननीय श्री धर्मेन्द्र प्रधान महोदय आम सहित तो उपस्थित अच्छा राष्ट्रीय साधारण संपादक ओडिशा प्रदेश प्रभारी सम्मान्य श्री अरुण सिंह महोदय आम सहित तो उपस्थित अच्छा ओडिशा प्रदेश को सांगठनिक नेतृत्व दौरान संगठन को सजाड़ी नुआ रास्तार चल सम्मान्य राष्ट्रीय संगठन सहसंगठन महामंत्री सम्मान्य श्री सौदान सिंह जी एठारे उपस्थित अच्छा राष्ट्रीय संपादक सम्मान्य सुरेश पुजारी जी एठारे उपस्थित अच्छा भारतीय जनता पार्टी नेता विधायक दल नेता सम्मान्य कनक बर्धन सिंह देव महादेव ओडिशा प्रदेश भारतीय जनता पार्टी प्रमुख नेता श्री विश्वभूषण हरिचंदन महोदय उपस्थित अच्छा राष्ट्रीय मुखपत्र भारतीय जनता पार्टी श्री संबित पात्र महोदय एवं समस्त प्रमुख वरिष्ठ कार्यकर्ता समस्त को स्वागत करुचु मंच उपरे मु अनुरोध करुचि राज्य सभापति सम्मान्य श्री बसंत पंडा महोदय को आज कार्यक्रम स्वागत भाषण देवे जाजपुर ये पाणिकोली छक आज मोर बुथ सबुठ मजबूत परिकल्पना नहीं आगामी दिन में साकार करबार संकल्प को पूरा करने विश्वर सर्वभूत राजनीतिक संगठन भारतीय जनता पार्टी बरेण्य यशस्वी अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अमित शाह जी आम गहन में आसिक उपस्थित अच्छा मुई हार्दिक अभिनंदन करुचे भारत सरकार रे बसी भारतीय जनता पार्टी प्रिय नेता प्रिय प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी नेतृत्व में गत तीन वर्ष है गोटे पारदर्शी दूरदर्शी सर्वप्रसिद्ध सरकार विभिन्न प्रकार योजना आरंभ करी गरीब कल्याण प्रयोगशाला ओडिशा को करिछे एवं आगामी दिन में तार सुफल आम पाछ आगामी दिन में ओडिशा आगे जीव य प्रकार भावना मोर अच्छे मोर बुद्ध सबुठ मजबूत करने समस्त को नवेदन करुचे एवं मंच में बसी बरेण्य मंत्रीगण एवं नेतृमंडल को कृतज्ञता ज्ञापन करी धन्यवाद देकर ई जगार उपस्थित थिबा जवान सियान विद्वान किसान माँ भोली आवाड़ वृद्ध वनिता हार्दिक अभिनंदन जनईकरी मोर वक्तव्य को समाप्त करुचे आसुन समस्ते गठन करमा एक भारत श्रेष्ठ भारत एवं से संकल्प को पूरा करने मोर बुथ सबुठ मजबूत हेबार आवश्यकता अच्छे मोर बुथ समस्या मुक्त हेबार आवश्यकता अच्छे एवं बीजेपी जो विकास से परिकल्पना माननीय नरेन्द्र मोदी आम प्रिय प्रधानमंत्री कहीं आसुन आगामी दिन में भारतीय जनता पार्टी को सरकार आई वर्तमान रु आम समस्ते उद्यम करमा प्रयास करमा संकल्प नेमा एक ताकु पूरा करबा पाई राते दिन लागी करी काम करमा एतकी निवेदन करी करी मोर कथा को शेष करू छे भारत माता की जय। बंधुगण आज ये संगठन रो जो विराट यात्रा आरंभ होई छी मो अनुरोध करू छी भारत सरकार कर अन्यतम दक्ष मंत्री आम समस्त कर नेता सम्मान्य श्री धर्मेन्द्र प्रधान महोदय को से तांकर वक्तव्य रखिबे। भारत माता की भाई बहुत मजबूत करबार अच्छे नारा भी से भाव दरकार भारत माता की पटवारा बहुत मजबूत करेबे नहीं भारत माता की बंदे बंदे। आज ये समावेश उपस्थित थिबा भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय सभापति आदरणीय अमित भाई शाहजी समय अभाव कारण मु समस्त ना ने नहीं मंच में बसी समस्त राज्यर नेतृमंडली बूथ स्तर सेनापति बंधु माने कार्यकर्ता भाई भौनी माने गुरुजन वृंद सांबादिक बंधुगण मु आपण समस्त को अभिनंदन जनाउछि ये बूथ स्तरीय कर्मकर्ता सम्मेलन रे बीजेडी बंधु माने कहउछंती अमित शाह दिन रे स्वप्न देखुछंती एडा सत कि कहिले भाई माने एडा सत कि कहिले भाई माने दिन रे तारा बीजेडी को देखेबा ना नै कहिले भाई माने
दिनरे तारा बिजेडी को देखेबे कि नहीं कहले भाई माने बंधुगण ओडिसा रे बड़ परिवर्तन रो लक्षण देखा गलाने ए कथा को मु पंचायत निर्वाचन परे परे कहितली गत काली दल राष्ट्रीय सभापति गंजाम रो ब्रह्मपुर शहर रे कार्यकर्ता मान को संबोधन करला बेले गोटिए कथा उल्लेख करले जे थरर परिवर्तन मुख्यमंत्री बदलेबा पाई नुहे ए थरर परिवर्तन एमएलए बदलेबा पाई नुहे ए थरर परिवर्तन एमपी बदलेबा पाई नुहे ए थरर परिवर्तन नरेंद्र मोदी कर सरकार ओडिसा रे करबा पाई हबो बड़ा परिवर्तन हबो बंधुगण बतान तो ये मां बिरजांग का क्षेत्र जाजपुर ये जगन्नाथ धाम पुरी का क्षेत्र ओडिसा ये कण पर्यटन मानचित्र रे एक नंबर हवा उचित नहीं ये बुद्धि सर्किट अंचल रत्नगिरी ललितगिरी अंचल अंतरराष्ट्रीय पर्यटक मान को आकर्षण करबा उचित नहीं बंधुगण 450 किलोमीटर रा बेला भूमि मत्स्य संपद नैसर्गिक संपत्ति ये कण पर्यटक मान को आकर्षण करबा उचित ना नहीं सिमलीपाल चिलिका कोरापुट रा जंगल अंचल आज एते संभावना थिबा परे भी ओडिसा रा युवक बाहर को जाउची रोजगार पाई जाजपुर जिल्ला रे क्रोमाइट खनि थिबा परे भी शिल्पान है थिबा परे भी अनति दूर रे पारादीप थिबा परे भी ए अंचल रा युवक आज राज्य बाहर को जाउची बापा मां को छाड़ के जाउची बंधुगण आज देश रे 3.5 वर्ष हला आपण मानकर आशीर्वाद बल रे नरेंद्र मोदी कर शासन चली ए थरर भारतीय जनता पार्टी रो दायित्व ओडिसा रे 36,000 बूथ को मजबूत करबा ओडिया लोक मानकर हक को पाइबा पाई मजबूत करबा किछि बंधु माने एमएलए हेबे किछि बंधु माने सरकार चलेबे किछि बंधु माने एमपी है कि दिल्ली जिबे ए पाई राजनीतिक परिवर्तन नुहे 4.5 कोटी लोक को रोजगार देवा पाई मां भौनी रा सम्मान बढ़ेबा पाई गरीब पेटरे दाना केवल नुहे निजो गोड़े ठिया हबार स्वप्न देखेबा पाई आज देशर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नुआ भारतर कल्पना करिसंती आमे ओडिसा को नुआ की बनेबा कि नहीं कहले भाई माने नुआ की बनेबा कि हाँ कि नहीं कहले भाई माने नुआ की बनेबा हाँ कि नहीं कहले भाई माने जदि ओडिसा को प्रधानमंत्री योजना अनुसार नुआ बनेमार अच्छे ताले 36,000 बूथ रे भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करेबा पई पड़िबो मु ओडिसा तरफरु देशर राष्ट्रीय सभापति नरेंद्र मोदी को कृतज्ञता देशर प्रधानमंत्री तथा दलर सभापति अमित शाह को कृतज्ञता जनाउचे निजे आसी नेतृत्व नै ओडिसा रो तुलामूल स्तर रे दल को मजबूत करिवार संकल्पना करथिबारु बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की जय वंदे उत्कल जननी भारत सरकार कर अन्यतम मंत्री ओडिसा प्रदेश रा पूर्वतन सभापति सम्मान्य श्री जुएल ओराम महोदय को अनुरोध करछि से तंगर वक्तव्य मंच रे बस्तवा भारतीय जनता पार्टी रो राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अमित शाह जी प्रदेश रो सभापति बसंत पंडा महोदय आमर युव नेता तथा पेट्रोलियम मंत्री माननीय धर्मेंद्र प्रधान महोदय केवी सिंहदेव जी विश्वभूषण जी आमर राष्ट्रीय साधारण संपादक अरुण सिंह जी संगठन महामंत्री राष्ट्रीय सौदान सिंह जी आमर राष्ट्रीय सेक्रेटरी सुरेश पुजारी जी
ସମ୍ବିତ ପାତ୍ର ମହୋଦୟ, ବିଶ୍ୱଭୂଷଣ ବାବୁ ଏବଂ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ଥିବା ସମସ୍ତ ପଦାଧିକାରୀ ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀମାନେ, କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀମାନେ, ଗଣମାଧ୍ୟମର ପ୍ରତିନିଧି ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀମାନେ, ଗତକାଲି ଠାରୁ ମାନ୍ୟ ଅମିତ ଶାହାଜୀ ଏତେ ଗରମରେ, ପ୍ରବଳ ଗରମ ସତ୍ତ୍ୱେ କାଲି ଗଞ୍ଜାମ ଜିଲ୍ଲା ଗସ୍ତ କରିଥିଲେ ଏବଂ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଗାଁରେ ଯାଇକିରି ଗୋଟିଏ ଗରିବ ପରିବାରର ଘରେ ଭୋଜନ କଲେ। ପାଞ୍ଚଟି ପରିବାରରେ ସମ୍ପର୍କ କରିକିରି କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା ହିସାବରେ ଗୋଟେ ଜନସାଧାରଣଙ୍କୁ ଭାଷଣ ଦେଲେ। କାଲି ରାତିରେ ମୁଁ ଫେରିଲା ପରେ ଟିଭିରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଦେଖୁଥିଲି ଆମର ଶାସକ ଦଳର ନେତାମାନଙ୍କର, କଂଗ୍ରେସ ପାର୍ଟିର ନେତାମାନଙ୍କର। ମୁଁ 1990 MLA ଜିତିଲା ପରେ ବିଧାନସଭାରେ ଅନେକ ଥର ଆପଣଙ୍କର ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ଯାଜପୁରର ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ମୁଁ ଗସ୍ତ କରିଛି, କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗରେ ମୁଁ ଭେଟିଛି। କିନ୍ତୁ ଏଇଥର ଯେଉଁ ମାନ୍ୟ ଅମିତ ଶାହାଜୀଙ୍କର ଯେଉଁ ଗସ୍ତ ହେଲା, ଆଉ ମୁଁ ତାଙ୍କର ସଙ୍ଗରେ ଗାଡ଼ିରେ ଯେଉଁ ବୁଲୁଛି, ସେଥିରେ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାଙ୍କର ଉତ୍ସାହ, କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ହୌସଲା, ଯୁବକମାନଙ୍କର ଖାସ କରି ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଆମର ପାର୍ଟି ପ୍ରତି, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ପ୍ରତି ଏବଂ ଅମିତ ଶାହଙ୍କର ପ୍ରତି ଯେଉଁ ଆକର୍ଷଣ, ମୁଁ ଦେଖିକିରି ବିଶ୍ୱାସ କରିପାରୁନାହିଁ, ମୁଁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି। ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ଦାବାର ସହିତ କହିପାରେ, ଏଠି ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଗୋଟେ କଥା ବାର ବାର କହୁଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶାର ସ୍ୱାଭିମାନ କଥା। ଓଡ଼ିଶାର ସ୍ୱାଭିମାନ କି ପ୍ରକାରରେ ନବୀନ ବାବୁ ରଖିଛନ୍ତି, 17 ଭିତରେ ପଦେ ଓଡ଼ିଆ ବିନା କାଗଜ କହିକିରି କହିପାରିଲେ ନାହିଁ। ଆପଣ ଏଠି ଚଣ୍ଡିଖୋଲରେ ମିଟିଂ ହେଇଥିଲା, ତାକୁ କେଉଁ ପ୍ରକାର ଉଚ୍ଚାରଣ କରିକିରି କହିଥିଲେ ଆପଣମାନେ ଶୁଣିଛନ୍ତି। ବାରିପଦାରେ ଯେଉଁ ଭାଷଣ ଦେଲାବେଳେ ବାଡ଼ିପଡ଼ା ବୋଲିକିରି କହିଥିଲେ, ଯେଉଁକି ବାରିପଦା ସହରର ନାଁ ମଧ୍ୟ ସେ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି। ଆଜି ମୁଁ ଦାବାର ସହିତ କହିପାରେ, ସେ ସବୁ MLAର ନାଁ ବା ମୁହଁ ଦେଖିକିରି ତାଙ୍କର ନାଁ ସେ କହିପାରିବେ ନାହିଁ। ଜିଲ୍ଲା ସଭାପତି ତ ଦୂରର କଥା ଅଛି। କଂଗ୍ରେସ ସମୟରେ ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଭ୍ରଷ୍ଟାଚାର ଶାସନ ହେଉଥିଲା, ଆଜି ଆପଣଙ୍କର ନବୀନ ବାବୁଙ୍କର ସରକାରରେ ମଧ୍ୟ ସେହି ପ୍ରକାର ବ୍ଲକମାନଙ୍କରେ, ଥାନାମାନଙ୍କରେ, ଆପଣଙ୍କର ତହସିଲମାନଙ୍କରେ ଭ୍ରଷ୍ଟାଚାରରେ ଆକଣ୍ଠ ବୁଡ଼ିକିରି ରହିଛନ୍ତି ଏବଂ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବାର ବାର ବିଭିନ୍ନ ମିଟିଂରେ ତାଗିଦ କରୁଛନ୍ତି PC ବନ୍ଦ କର। ତ ସେଥିପାଇଁ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ସମୟ ଆସିଛି ଏ ଭ୍ରଷ୍ଟାଚାରୀ ସରକାରକୁ, ଏ ଅପାରଗ ସରକାରକୁ, କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଓଡ଼ିଶାକୁ ଦେଉଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ତାର ସଦ୍ବିନିଯୋଗ ହେଇପାରୁନାହିଁ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଏ ଭ୍ରଷ୍ଟାଚାରୀ ସରକାରକୁ ଉଖାଡ଼ିକିରି ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ଫିଙ୍ଗିବା ଏବଂ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ସରକାର ଆଣିଲେ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଅମିତ ଭାଇଙ୍କର ଯେଉଁ ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗରେ ଆମର ଓଡ଼ିଶା ଆଗକୁ ବଢ଼ିବ, ସେଥିରେ ସମସ୍ତେ ସହଯୋଗ କରିବା। ମୁଁ ପୁଣି ଥରେ ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆପଣମାନେ ଉପସ୍ଥିତ ରହିଥିବାରୁ, ଏତେ ଗରମ ସତ୍ତ୍ୱେ ଛିଡ଼ା ହେଇକିରି ଶୁଣୁଥିବାରୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଇକିରି ମୋର ବକ୍ତବ୍ୟ ବନ୍ଦ କରୁଛି। ଜୟ ହିନ୍ଦ, ବନ୍ଦେ ଉତ୍କଳ ଜନନୀ। ଆଜି ଏଠି ଯେଉଁ 9 ସାଂଗଠନିକ ଜିଲ୍ଲାର ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର ବୁଥ ସ୍ତରୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାମାନେ ଆଜି ଆପଣମାନେ ଏକାଠି ହେଇଛନ୍ତି, ଯାଜପୁର ଜିଲ୍ଲା, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଜିଲ୍ଲା, ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା, କଟକ ସଦର, କଟକ ନଗର ଜିଲ୍ଲା ଏବଂ ମୟୂରଭଞ୍ଜ, ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲା, କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲା, ଏ ଯେଉଁ 9 ଜିଲ୍ଲାର ଆପଣମାନେ କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାମାନେ ଏକାଠି ହେଇଛନ୍ତି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଉ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଆପଣ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ସମସ୍ତେ ଆଜି ଏକାଠି ହେଇଛନ୍ତି, ମାନ୍ୟ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ମହୋଦୟ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦିଗ୍ଦର୍ଶନ ଦେବେ, ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ଦେବେ, ଆଗାମୀ ଦିନରେ ମୋ ବୁଥ ସବୁଠୁ ମଜବୁତର ନାରା ନେଇକି ଏଇଠୁ ଆମେ ଯିବା ନିଜ ଅଞ୍ଚଳକୁ, ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ମାନ୍ୟ ଶ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହାଜୀଙ୍କୁ ସେ ତାଙ୍କର ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖିବେ।
भारत माता की। अरे भाई सरकार बनानी है या नहीं बनानी है? जरा जोर से बोलिए बनानी है। तो ऐसे नहीं बोलते भारत माता की जय। मेरे साथ दोनों हाथ उठाकर परिवर्तन का संकल्प का मुट्ठी भींच कर जोर से बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मंच पर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष श्रीमान वसंत पांडा जी, भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री जुएलो राम जी, ओडिशा के ही नेता और पेट्रोलियम मंत्री श्रीमान धर्मेंद्र प्रधान जी, ओडिशा विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के नेता राजा कनकवर्धन सिंह देव जी, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव श्री अरुण सिंह जी, भारतीय जनता पार्टी के संगठन मंत्री श्रीमान सौदान सिंह जी, भाजपा के राष्ट्रीय मंत्री श्री सुरेश पुजारी जी, भाजपा के यशस्वी प्रवक्ता डॉक्टर संबित पात्रा जी, हमारे वरिष्ठ नेता आदरणीय विश्वभूषण हरिश्चंद्र जी, और आज के कार्यक्रम में आए हुए चार जिले से आए हुए भारतीय जनता पार्टी के मालिक ऐसे मेरे प्यारे कार्यकर्ता भाई और बहनों। मित्रों आज मैं बिरजा देवी का दर्शन करकर आशीर्वाद लेकर यहां आया हूं। यहां माई के चरण में मैं संकल्प करकर आया हूं कि जब दो तिहाई बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, मैं फिर से एक बार मां बिरजा देवी के दर्शन करने अवश्य आऊंगा। मित्रों मुझे भरोसा है जिस प्रकार से दो दिन से भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में ओडिशा की जनता का प्यार मैं देख रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी का सम्मान देख रहा हूं, मुझे भरोसा है 2019 में अब की बार भाजपा सरकार। मित्रों मित्रों 2014 के चुनाव में बोलो भारत माता की, भारत माता की। 2014 के चुनाव में ओडिशा की जनता ने भी नरेंद्र मोदी सरकार बनाने के लिए आशीर्वाद दिया था, और आज नरेंद्र मोदी सरकार अपने 3 साल समाप्त कर चुकी है। मित्रों 3 साल के अंदर मैं गर्व से कहना चाहता हूं एक ऐसी सरकार केंद्र में चलती थी, कांग्रेस की सरकार चलती थी, वो सरकार 10 साल तक चली, हर महीने कोई ना कोई घपला घोटाला भ्रष्टाचार, 12 लाख करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार किया था। कितना किया था भाई? एक बार जोर से बोलो। ये अभी राहुल बाबा पूछते थे, भाजपा वाले बताए नरेंद्र मोदी सरकार ने 3 साल में क्या किया। अरे राहुल बाबा
सबसे पहला काम हमने किया है, 3 साल तक नरेंद्र मोदी सरकार पर, भाजपा सरकार पर भ्रष्टाचार का एक भी आरोप नहीं लगा है। एक पारदर्शी सरकार हमने देने का काम किया है। ये राहुल बाबा हमें पूछते हैं कि हमने क्या किया है। मित्रों, उन्होंने तो, राहुल बाबा आपने तो एक ऐसा प्रधानमंत्री दिया था जिसकी आवाज सुनने के लिए महीने लग जाते थे। भारतीय जनता पार्टी ने लोगों के दुख में दुखी, लोगों के सुख में सुखी और हर समस्या पर मुखर कर बोलने वाला प्रधानमंत्री देने का काम किया है। मित्रों, अभी जिस तरह से ओडिशा सरकार चल रही है, जिस प्रकार से 17 साल से ओडिशा सरकार यहां काम कर रही है, मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है, बीजू जनता दल की सरकार के कारण ओडिशा दुनिया में और देश में बहुत पिछड़ गया है। मित्रों, बहुत पिछड़ गया है। मैं आपको पूछना चाहता हूं, आपके गांव में, आपके घर में 24 घंटा बिजली आती है क्या? बताइए। हर गांव में दवाखाना में डॉक्टर है क्या? बताइए। 108 की एम्बुलेंस जो भारत सरकार ने भेजी है, उसको फोन करते हैं तो 10 मिनट के अंदर एम्बुलेंस आती है क्या? बताइए। युवाओं को रोजगारी मिली है? जरा जोर से बोलिए, मिली है। मित्रों, मैं देश भर में घूमता हूं, कर्नाटक जाता हूं, हरियाणा जाता हूं, मुंबई जाता हूं, उत्तर प्रदेश जाता हूं, देश भर में घूमता हूं, गुजरात भी जाता हूं क्योंकि मैं गुजरात से हूं। गुजरात के अंदर जहां जहां विकास हुआ, देश में जहां जहां विकास हुआ, वहां जाकर पूछते हैं कि विकास किसके कारण हुआ, तो वहां के लोग बताते हैं ओरिया भाई बहन जो गुजरात आए हैं उसके कारण गुजरात का विकास हुआ है। देश का विकास जो हुआ है, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो महाराष्ट्र हो, कर्नाटक हो, हरियाणा हो, दिल्ली हो, उसकी नींव में ओडिशा के मेरे युवा का पसीना का महक है। मित्रों, पसीना का महक है। मगर मैं, ये सरकार जो 17 साल से काम कर रही है, उसको मैं पूछना चाहता हूं, जो युवा ने पूरे देश का विकास किया, वो युवा ओडिशा का विकास कर पाया क्या? बताइए, कर पाया है? उसको रोजगारी लेने के लिए हजारों किलोमीटर दूर अपने माँ बाप को और पत्नी को छोड़कर जाना पड़ता है। जाना पड़ता है या नहीं जाना पड़ता है, बताओ भाई। मित्रों, अगर ओडिशा की जनता हमें साथ देती है, हम एक ऐसा ओडिशा बनाना चाहते हैं जिसके युवा को रोजगारी तो मिले मगर अपनी पत्नी के साथ रहते रहते, माता पिता की सेवा करते करते अपने जिले में ही रोजगारी मिल जाए, ऐसा ओडिशा बनाना चाहते हैं। मित्रों, 17 साल तक शुद्ध पीने का पानी गरीब के घर में नहीं पहुंचा। 17 साल तक हर गरीब के घर में चावल पहुंचाने का काम भी नहीं हुआ। 17 साल तक हर युवा को रोजगारी देने का काम भी नहीं हुआ। मैं पूछना चाहता हूं, इतनी सारी मदद मिलने के बावजूद भी क्यों ये नहीं हो रहा है? मित्रों, मैं आज ओडिशा में आया हूं, तब कुछ ही दिन पहले दाना मांझी को याद आता है, पूरे देश में एक तस्वीर
अखबारों में टेलीविजनों में आई कि दाना माझी अपनी मरी हुई पत्नी को 10 माइल तक लेकर चलते हुए जाता है। मित्रों, ये ओडिशा विकसित नहीं हुआ। आप जाकर देख आइए, गुजरात को, मध्य प्रदेश को, छत्तीसगढ़ को, राजस्थान को, महाराष्ट्र को, हरियाणा को, झारखंड को, किस प्रकार का विकास भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने किया है। हम ओडिशा को 5 ही साल में, सरकार बनाने के 5 ही साल में देश का नंबर 1 राज्य बनाना चाहते हैं। मित्रों, देश का नंबर 1 बनाना, अपना ओडिशा कोई कमी नहीं है। इतना पानी मैंने कहीं नहीं देखा है, धरती के अंदर इतना खनिज कहीं नहीं देखा है, इतना मेहनत करने वाला युवा कहीं नहीं देखा है। कमी है तो एक ही कमी है, अच्छा काम करने वाली सरकार नहीं है। मित्रों, एक सरकार अच्छा काम करने वाली आ जाए तो ओडिशा का भाग्य पलट जाए। मित्रों, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से केंद्र में सरकार चल रही है, मोदी जी की सरकार आने के बाद जितने भी चुनाव आए, हर जगह भारतीय जनता पार्टी की सरकारें बनी हैं। हरियाणा में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। महाराष्ट्र में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। झारखंड में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। कश्मीर में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। गोवा में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। मणिपुर में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। उत्तराखंड में चुनाव आया, भाजपा की सरकार बनी। और उत्तर प्रदेश में भी चुनाव आया, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। मित्र, अब 2019 में ओडिशा में चुनाव आने वाला है। बताओ मेरे बूथ के मालिकों, ओडिशा में किसकी सरकार बनेगी? जोर से बोलो, किसकी बनेगी? मित्रों, ओडिशा की जनता ने तय कर दिया है। अभी अभी जिला पंचायत और तालुका पंचायत के चुनाव हुए थे, नवीन बाबू की नींद उड़ गई है। उस दिन से नींद नहीं आती है। मित्रों, 30 की 30 जिला पंचायतों में बीजू जनता दल की सरकार थी 28 में, अब सिर्फ 16 में बीजेडी का अध्यक्ष है। 8 जगह पे भारतीय जनता पार्टी की सत्ता आई है और न जाने 350 से ज्यादा जिला पंचायत के सदस्य चुनकर आए हैं। मित्रों, हमने तय किया है कि इस बार छोटा मोटा विजय नहीं लेना है। आप मुझे बताओ, इस बार कितनी सीटें जीतने के लिए चुनाव लड़ना है? जरा बताओ, कितनी सीटें जीतने के लिए चुनाव लड़ना है? जोर से बोलिए। इस बार ओडिशा का एक के एक कार्यकर्ता मन में संकल्प करे, जब तक 120 सीटों पर चुनाव नहीं जीतते, हम आराम नहीं करेंगे। मित्रों, हमारा लक्ष्य स्पष्ट होना चाहिए, 2/3 बहुमत से सरकार बनाने का लक्ष्य। मित्रों, मैं ओडिशा की जनता को कहना चाहता हूं, जब से नरेंद्र मोदी सरकार आई है, ओडिशा के लिए एक के बाद एक कई सारी योजनाएं लाई है। सिर्फ 14वें वित्त आयोग में 3 साल के अंदर 1,26,000 करोड़ रुपया ज्यादा दिया। जरा बोलिए, कितना ज्यादा दिया?
1,26,000 करोड़, रेलवे में 14,000 करोड़, जल मार्गों के लिए 2,000 करोड़, डीडीयू ग्राम ज्योति के लिए 1,791 करोड़, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड में 2,000 करोड़, पारदर्शी नीलामी के कारण 14,500 करोड़ ज्यादा आया। 5 नए मेडिकल कॉलेज दिए, 3 नए पुराने मेडिकल कॉलेज को बड़ा करने का काम किया। सॉइल हेल्थ कार्ड के लिए 450 करोड़ दिए, प्रधानमंत्री आवास के लिए 532 करोड़ दिए और स्मार्ट सिटी के लिए 380 करोड़ रुपया दिया। मित्रों, मैं आज आपको एक आंकड़ा बताना चाहता हूं कि 3 साल में पेट्रोलियम विभाग, रोड विभाग और ये सारी योजनाएं लेकर आप जानना चाहते हैं नरेंद्र भाई ने कितना रुपया भेजा है? जानना चाहते हैं तो जरा ध्यान से सुनिए। ओडिशा की जनता को बताने के लिए एक काम आएगा। 3 साल के अंदर 3,93,120 करोड़ रुपया, मतलब करीब करीब 4,00,000 करोड़ रुपया ओडिशा को देने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। मगर मुझे बताइए भाई, लगभग 4,00,000 करोड़ रुपया नरेंद्र भाई ने भेजा है, आपको भरोसा है कि बीजेडी सरकार में ओडिशा का विकास होगा? भरोसा है क्या? भरोसा है? मैं बताना चाहता हूं मित्रों, नरेंद्र भाई 4,00,000 करोड़ भेजे या 8,00,000 करोड़ भेजे, जब तक यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं होती, ओडिशा का विकास नहीं हो सकता। मित्रों, आप मुझे बताइए, नरेंद्र मोदी सरकार आने के बाद नरेंद्र भाई ने ढेर सारी योजनाएं शुरू करी है, गरीब के लिए, किसान के लिए, युवा के लिए, महिलाओं के लिए, गांव के लिए, दलित के लिए, आदिवासी के लिए 106 योजनाएं शुरू करी है। कितनी योजनाएं शुरू करी है जरा जोर से बोलिए, कितनी? 106 योजनाएं। मैं जोर से सारी योजनाएं पढ़ता हूं, आपको लगे नरेंद्र मोदी सरकार अच्छा काम कर रही है तो ताली बजाकर मुझे रोक देना, ठीक है? अरे पढ़ने तो दो, मैं जोर से पढ़ता हूं। प्रधानमंत्री जनधन योजना, आवास योजना, सुकन्या समृद्धि योजना, मुद्रा बैंक योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, आदर्श ग्राम योजना, फसल बीमा योजना, मेक इन इंडिया, स्वच्छ भारत, सॉइल हेल्थ कार्ड। अरे भाई, अभी तो सिर्फ 14 तक पहुंचे हैं, ऐसी 106 योजनाएं लाए हैं नरेंद्र भाई ओडिशा के विकास के लिए। मित्रों, आज मेरा जो संपर्क अभियान देश भर का चल रहा है, ओडिशा में आकर मेरा मन अति प्रसन्न इसलिए है कि मैं देख रहा हूं महाप्रभु जगन्नाथ की भूमि पर अगली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। आप बताइए, यहां से अपने गांव में जाकर, यहां से अपने तहसील में जाकर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए प्रयास करेंगे? ऐसे नहीं भाई, मोदी जी इजराइल है, जोर से बोलना पड़ेगा। प्रयास करेंगे, भाजपा सरकार बनाएंगे, 2/3 बहुमत से बनाएंगे, 120 सीट जीतकर बनाएंगे, नरेंद्र मोदी जी के हाथ मजबूत करेंगे। तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाकर, संकल्प लेकर, मुट्ठी भींच कर बोलिए, भारत माता की, भारत माता की,
भारत माता की, वंदे मातरम। जाजपुर जिल्लार प्रमुख नेता श्री गौतम राय को अनुरोध करछे धन्यवाद प्रदान करिबे। माननीय सभापति महोदय एवं मंचासीन अतिथिगण बंधुगण, आज यही निकटरे ओडिशा रे पुरी शहर रे रथयात्रा अनुष्ठित होइछि। आज महामान्य अतिथि अमित शाह महोदय को आगमन रे जाजपुर रे द्वितीय रथयात्रा अनुष्ठित होइछि। तांकर बहुमूल्य समय पई अतिथि मानको जथेष्ट गभीर कृतज्ञता ज्ञापन करुच्ची एवं आपण मानको मीडिया रो भाई मानको जो माने जाजपुर जिल्लार कोण अनुकोण रो आसी एठी सभा को सफल करिछंती समस्तके अशेष अशेष धन्यवाद। समस्तके पूर्ण थरे धन्यवाद ज्ञापन करू।